4 कूल गैजेट्स जो बहुत ही कमाल के हैं। नंबर 1 की होल्डर। कैट शेप में यह होल्डर बहुत ही क्यूट है, जिस पर की टांगने पर कैट का चश्मा सर से आंख के पास आ जाता है, जो दिखने में काफी कूल लगता है और यह दीवार में आसानी से लग भी जाता है। नंबर 2 नीडल थ्रेडर। अगर आपकी आंखें कमजोर हैं, जिसकी वजह से सुई में धागा नहीं डाल पाते हैं, तो यह गैजेट लीजिए। इससे आप सुई में धागा को बहुत ही आसानी से डाल सकते हैं। नंबर 3 गार्डन ट्रांसप्लांटर टूल। इससे आप छोटे पौधों को बिना नुकसान पहुंचाए एक जगह से दूसरे जगह पर बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। नंबर 4 नीडल बॉक्स। ये बॉक्स देखने में एकदम लाल मिर्च की तरह लगता है, जो खाने के लिए नहीं है बल्कि सुई रखने के लिए है।